أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟ أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا؟ ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفصيلا. صدق الله العظيم. سورة بني اسرائيل کی آیت نمبر 68 سے 70 تک کی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی. ان آیتوں کا ترجمہ یہ ہے، کیا تم اس سے بے خوف ہو گئے کہ اللہ تم کو خشکی کی طرف لا کر زمین میں دھسا دے، یا تم پر پتھر برسانے والی آندھی بھیج دے، پھر تم کسی کو اپنا کام بنانے والا نہ پاؤ گے؟ یا تم اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ وہ تم کو دوبارہ سمندر میں لے جائیں، پھر تم پر ہوا کا سخت طوفان بھیج دے اور تم کو تمہارے انکار کی وجہ سے غرق کر دے، پھر تم اس پر کوئی ہمارا پیچھا کرنے والا نہ پاؤ؟ اور ہم نے آدم علیہ السلام کی اولاد کو عزت دی، اور ہم نے ان کو خشکی اور تری میں سوار کیا، اور ہم نے ان کو پاکیزہ چیزوں کا رزق دیا، اور ہم نے ان کو اپنی بہت سی مخلوقات پر فوقیت عطا فرمائی. گزشتہ کل یہ بات ہمارے سامنے آئی تھی کہ انسان بڑی ناشکری کرتا ہے، جب مصیبتیں آتی ہیں تو اللہ کو یاد کرتا ہے، اور جب کشادگی آتی ہے، فراخی آتی ہے تو اللہ کو بھول جاتا ہے. اور بھی مشرکین کی ایک مثال اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی تھی کہ جب تم کشتی میں سوار ہوتے ہو، سمندر کا سفر کرتے ہو، پھر ہوا کی موج ہوا آتی ہے، طوفانی ہوا، اور کشتی کھچکولے لینے لگتی ہے اور تم کو موت کا ڈر لگتا ہے، اس وقت میں تم اللہ کو پکارتے ہو، تمہارے اپنے جو معبود بنائے رکھے ہیں تم نے ان کو بھول جاتے ہو، اور جب ہم تم کو بچا کر کنارے تک پہنچا دیتے ہیں تو پھر واپس آ کر تم شرک کرنے لگتے ہو، پھر اللہ کو بھول جاتے ہو. اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ میری طاقت اور قدرت صرف سمندر میں چلتی ہے، کہ میں تم کو صرف سمندر میں ہی مار سکتا ہوں؟ خشکی پر، زمین پر میں تم کو پکڑ نہیں سکتا. یقیناً جیسے اللہ تعالیٰ سمندر میں پکڑ سکتا ہے اور غرق کر سکتا ہے پانی میں، ویسے ہی خشکی پر، زمین پر بھی اللہ تعالیٰ جس کو چاہے پکڑ سکتا ہے، اور اگر وہ چاہے تو زمین میں دھسا بھی سکتا ہے، اور اس کے نمونے بھی موجود ہیں. قارون کو اللہ تعالیٰ نے زمین میں دھسا دیا، سمندر میں نہیں ڈوبا، زمین میں، خشکی میں. زلزلے آتے ہیں، کئی لوگ زمین کے نیچے چلے جاتے ہیں. تو اللہ کی قدرت صرف سمندروں پر نہیں ہے، بلکہ دنیا کی ہر چیز پر اس کی قدرت ہے. اس لیے سمندر میں جیسے ایک اللہ کو تم مانتے ہو اور اپنے معبود کو بھول جاتے ہو، ویسے ہی خشکی پر آنے کے بعد بھی تمہیں چاہیے کہ تم ایک اللہ ہی کو مانو، ان جھوٹے معبودوں کو چھوڑو. دوسری آیت میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا کہ چلو اس وقت تو تم سمندر سے بچ کر باہر آ گئے خشکی پر، اور پھر دوسرے معبودوں کی عبادت شروع کر دی، یعنی شرک شروع کر دیا، تو کیا تمہیں اس بات کا ڈر نہیں لگتا کہ پھر کوئی ایسا موقع آئے کہ واپس سمندر کا سفر کرنا پڑے، کوئی کام ایسا آ گیا کہ سمندر سے جانا پڑے گا، تو پھر اس وقت تم کو ڈر نہیں لگے گا؟ اس وقت اللہ پکڑنا چاہے تو نہیں پکڑ سکے. اس لیے اللہ سے تو ہر حال میں تم کو ڈرنا چاہیے.
और अगर अल्लाह चाहे तो तुम पर हवा का तूफान भेज दे, और हवा भी ऐसी कि जिसमें पत्थर बरसाए जाओ, जैसे कौमे लूत पर पत्थर बरसाए गए। ये बरसाने वाला अल्लाह ही तो था। जो कौमे लूत पर पत्थरों की बारिश कर सकता है वो तुम पर भी कर सकता है। मुशरिकीन मक्का से अल्लाह रब्बुल इज्जत कह रहे, जो कारून को जमीन में धंसा सकता है वो तुमको भी धंसा सकता है। लिहाजा खुश्की पर पहुंचने के बाद अपने आप को सेफ मत समझो कि अब मैं बच गया। अल्लाह जहां चाहे जिस वक्त चाहे पकड़ कर सकता है। इसलिए जैसे वहां अल्लाह को याद किया था दूसरों को भूल गए थे, यहां भी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को याद करो और बाकी सब को तुम भूल जाओ। इसी में तुम्हारी कामयाबी है। तुम बनाता जीरो तुम्हारी नी तबिया, और हम तो ऐसे हैं कि जब किसी को पकड़े और हलाक कर दे तो ना उनके रिश्तेदारों में इतनी ताकत है, ना उस बस्ती वालों में इतनी ताकत है कि हमारा पीछा करे, हमसे मुकाबला करे और हमसे बदला ले। किसी के बाप को अल्लाह ताला गर्क कर दे तो बेटे में इतनी ताकत नहीं कि अल्लाह से मुकाबला करे। पूरे खानदान में इतनी ताकत नहीं कि अल्लाह से मुकाबला करे। पूरी दुनिया में इतनी ताकत नहीं कि अल्लाह का मुकाबला। तुम मनाता जिदू लगू मारी ना भी तभी, हमारा पीछा कोई नहीं कर सकता, हमारी ताकत ऐसी है। इसलिए अपने हल को पहचानो, और जो नबी हमने आपके दरमियान में मबूस किए हैं, भेजे हैं, उन पर ईमान ले आओ। ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ी नियामत है। अब आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ये बयान फरमा रहे हैं कि हमने इब्ने आदम की यानी आदम के औलाद को यानी इंसानों को इज्जत अता फरमाई, और हमने उनको खुशकी और तरी में सवार किया। वाकईतन अल्लाह ताला की बेशुमार मखलूकात हैं, उनमें सबसे फजीलत वाली मखलूक इंसान। इंसानों के अलावा जितनी मखलूकात हैं उन तमाम पर इंसानों को फजीलत हासिल, बरतरी हासिल। दुनिया की सारी मखलूकात इंसान के ताबे, इंसान उन तमाम चीजों पर हाकिम और सरदार की हैसियत से। और भी कई तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसानों को फजीलत अता फरमाई। अभी इंसान में मुस्लिम गैर मुस्लिम सब आ गए, इंसान होने के नाते सबको दूसरी मखलूक पर फजीलत हासिल। पहली बात तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेहतरीन शक्लो सूरत हमें नसीब फरमाई। इंसानों के अलावा जानवरों में ऐसी शक्लो सूरत नजर आती है? नहीं नजर आए। ये चेहरा मोहरा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसानों को अता फरमाया। दूसरी बात कि इंसानों को कद्दो कामत यानी लंबाई चौड़ाई जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अता फरमाई है, कद्दो कामत उसका बिल्कुल बेस्ट, किसी दूसरे जानवर का ऐसा कद्दो कामत नहीं। हम जैसे दिखते हैं इंसान वैसा कोई जानवर नहीं दिखता। तीसरी बात कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को अक्ल अता फरमाई। अक्ल के जरिए इंसान अपने से बड़ी और ताकत वाली चीजों को भी अपने कंट्रोल में कर लेता है। 6 फीट का इंसान अपने से कई गुना बड़े हाथी को अपने कंट्रोल में कर लेता है, शेर जैसे शेर को अपने काबू में कर लेता है, हवा में हवाई जहाज उड़ाता है हवाओं को चीर कर, पानी में पानी को चीर कर कश्तियां चला लेता है। हालांकि कश्ती जितना इतना कद नहीं है, उसकी हाइट कोई कश्ती जितनी नहीं है, हाथी के बराबर का ये नहीं है, लेकिन सबको अल्लाह ने उसको जो अक्ल दी है उसके जरिए से सबको अपने कंट्रोल में कर लेता है। ये भी इंसानों पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की बहुत बड़ी नियामत है। ये इंसान की ताजीम है अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से, छोटी मखलूक होने के बावजूद सबको अपने कंट्रोल में कर लेता है। इसी तरह मिजाज, इंसान का मिजाज बिल्कुल ठीक, न जानवरों की तरह न बिल्कुल गया गुजरा, मौतदिलुल मिजाज अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को पैदा फरमाया। बोलने की सलाहियत कि अपनी बात दूसरों को समझा सके, ये सलाहियत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसानों को अता फरमाया। जानवरों में बोलने की सलाहियत नहीं। आपने देखा जानवर हमारी तरह बात करते हो, नमाज पढ़ते हो हमारी तरह,
अपनी बातों को इशारों में समझा देना, ये फर्क और विरासत भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को अता कर रखा है, किसी और मखलूक को अता नहीं कर रखा है। ये भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की बहुत बड़ी नेमत है इंसानों पर। इसी तरह खाने पीने की चीजों में भी इंसान तमाम मखलूक से अलग है। एक इंसान ही ऐसी मखलूक है कि अलग अलग चीजों को जमा करके एक साथ खाता है। रोटी के साथ सालन, सालन में भी अलग अलग चीजें उसने मिलाई, तेल मिलाया, मिर्च मसाला उसने डाला, गोश्त डाला और फिर उसको पकाया, तरह तरह के मसाले उसमें डाले। ये जानवरों में ये चीजें नहीं होती। जानवर या तो घास खाते हैं या कच्चा गोश्त खाते हैं, शेर वगैरह है तो गोश्त खाते हैं। लेकिन आपने कभी उनको तंदूरी वगैरह पका कर खाते देखा? तो उन्होंने कोई महफिल सजाई हो और कोई पार्टी की हो जानवर हो, ये फजीलत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को दी। अल्लाह ताला ने इंसान को इतनी फजीलत दी कि उसके पास अपने नबियों को भेजा। किसी जानवर के पास नबी आया? आपने सुना? इंसानों ने अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने लाडले नबियों को भेजा। इंसानों के पास अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आसमानी किताबें भेजी, अपना कलाम भेजा। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक में आखिरी हद की बात भी बयान फरमा दी कि सारी कायनात मैंने मखलूक के वास्ते भेजा, इंसान के वास्ते, तो सारा जहां तेरे लिए, तू खुदा के वास्ते, दुनिया पूरी हमारे वास्ते, चांद सूरज सब हमारे वास्ते, हमारी फैसिलिटी के वास्ते अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाया। इन सारे सिस्टम का इस्तेमाल करके अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसे सिर्फ एक ही तकाजा करते हैं कि आप हमारी बंदगी करें, और कुछ नहीं चाहिए। आप कमा कर मुझे दो, नहीं चाहिए। तो सवाल होता है कि ज़कात लेते हैं, सदका लेते हैं, तो वो अल्लाह नहीं लेता है। अल्लाह ताला वो तो जितना तुमसे लिया है उससे कई गुना बढ़ा चढ़ा कर तुमको वापस देगा। ये तो तुम्हारे लिए, तुम्हारे फायदे के लिए, तुम्हारे मुस्तकबिल के लिए एक स्कीम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने चलाई कि भाई आप हमारे बैंक में पैसा जमा करो, हम दुगना चुगना क्या 700 गुना बढ़ाकर आपको देंगे। तो ज़कात सदके भी अल्लाह रब्बुल इज्जत नहीं लेते। इसलिए हजरत मुआज बिन जबल रजी अल्लाह तआला को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यमन की तरफ भेजे तो उनको यही सिखाया था कि पहले ईमान पेश करो, ईमान ले आवे, उसके बाद उनसे कहो कि 5 वक्त की नमाजें पढ़नी है, वो कबूल कर ले, उसके बाद कहो कि अब ज़कात देनी है। लेकिन ज़कात के बाद में खुलासा भी उनके सामने कर देना कि ज़कात तुम्हारे मालदारों से ली जाएगी और तुम्हारे गरीबों में तकसीम कर दी जाएगी। इस्लाम को नहीं चाहिए, अल्लाह को तुम्हारी ज़कात नहीं चाहिए, वो तुम्हारे लोगों में तकसीम कर इज्जत किसी का मोहताज नहीं। बल्कि अल्लाह ने अपने नबियों से कुरान में बार बार कहलवाया, कुरान में नकल किया है, कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, कि नबियों ने अपनी जिंदगियां लगा दी कौम को दावत देने में और एक ही बात उन्होंने कही, ला अस्अलुकुम अजरा, हम ये जो मेहनत कर रहे हैं उस पर हमें जर्रा बराबर तुमसे कुछ चाहिए नहीं, न पैसे चाहिए, न दौलत चाहिए, न इज्जत चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। बस अल्लाह ने हमें जिम्मेदारी दी है, हम जिम्मेदारी अदा, तो हमारी तरफ से अल्लाह को कुछ नहीं चाहिए। सारा सिस्टम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे वास्ते चलाया है, हमसे सिर्फ एक ही तकाजा है, वमा खलक्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मेरी इबादत। एक और फजीलत अल्लाह ताला ने दी कि इंसान ही ऐसा है जो अपने हाथों से खाता है, उंगलियों से खाता है, वरना आप दूसरे जानवरों को देखो अपनी मूंदी नीची करके मुंह से खाते हैं। ये भी बहुत बड़ी इज्जत अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से इंसानों को मिली कि खाते वक्त उसका सर झुकाना नहीं पड़ता, हाथ के जरिए लुकमा मुंह में रख देता है। उसके मुकाबले में जानवर मुंह नीचा करके, मुंडी नीची करके मुंह से खाते हैं। ये फजीलत भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सिर्फ और सिर्फ इंसानों को अदा करना। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को इल्म दिया, जानवरों को इल्म नहीं मिला, इंसान को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इल्म दिया। अल्लाह ताला ने जानवरों को अक्ल नहीं दी जितनी इंसान को अक्ल है। इल्म और अक्ल ऐसी चीजें हैं कि उसके जरिए इंसान अल्लाह की मारिफत हासिल कर सकता है
अल्लाह को पहचान सकता है और किन चीजों से अल्लाह राजी हो वो मालूम कर सकता है और किन चीजों से नाराज होता है वो मालूम कर सकता है। और जब उसको मालूम हो गया कि इन चीजों से अल्लाह राजी होता है तो मुझे ये चीजें करनी है और इन चीजों से अल्लाह नाराज होता है मुझे इन चीजों से बचना है, बस इतना काम अगर किसी ने कर लिया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत आगे फरमाते हैं वफद्दल्लाहु अला कसीरिन मिम्मन खलकना तफदीला, कि हमने इस इंसान को हमारी दूसरी मखलूकात में से बहुत सारों पर फजीलत दे रखी है। जानवरों पर तो है, दूसरी मखलूकात में जिन्नात है, फरिश्ते हैं। जब ये इंसान अपने इल्म का सही इस्तेमाल करता है, अपनी अक्ल का सही इस्तेमाल करता है और अल्लाह के अवामिर को बजा लाता है और अल्लाह की मना की हुई चीजों से रुक जाता है तो कभी कभी ये इंसान फरिश्तों को भी ओवरटेक कर लेता है, रुतबे में मर्तबे में फरिश्तों से आगे बढ़ जाता है। इस आयत की तफसीर में मुफस्सिरीन ने यही लिखा है वफद्दल्लाहु अला कसीरिन मिम्मन खलकना तफदीला, के बहुत सारों पर अल्लाह ताला ने इंसानों को फजीलत दी। तो कहा कि इंसानों में आम नेक मोमिन जो है, बुजुर्गाने दीन है, औलियाए किराम है, ये आम मोमिन आम फरिश्तों से अफजल है। फरिश्तों में भी कैटेगरी है खास और आम, तो खास को छोड़कर आम जो फरिश्ते हैं उनसे अफजल कौन? इंसानों में जो लोग वली है, बुजुर्ग है, अल्लाह वाले हैं, इनका वैल्यू, इनका दर्जा आम फरिश्तों से भी बड़ा हुआ। हाँ, फरिश्तों में जो खास है, जिब्राइल अलैहिस्सलाम है, मिकाइल अलैहिस्सलाम है, इसराफील अलैहिस्सलाम है, इनका दर्जा इनसे बड़ा आम इंसान से, यानी वलियों से, बुजुर्गों से ये ऊपर है। ये तो आम इंसान की बात, लेकिन इंसानों के अंदर जो खास है जैसे नबी अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम, इनका दर्जा और उनका रुतबा तो खास फरिश्तों से भी बढ़कर, नबियों का दर्जा जिब्राइल अमीन से बढ़कर, मिकाइल अलैहिस्सलाम से बढ़कर, इसराफील अलैहिस्सलाम से बढ़कर, इसराइल अलैहिस्सलाम से बढ़कर। कौन सी वजह, क्यों इतनी बढ़ोतरी उसको मिली, इतना बड़ा दर्जा क्यों मिला? कि उसको अल्लाह ने इल्म दिया, अक्ल दी, उसका सही इस्तेमाल करके उसने अल्लाह को पहचान दिया, अल्लाह की रजामंदी वाले अमल किए, अल्लाह की नाराजगी वाले अमल से अपने आप को बचाया। बस इसकी वजह से ये इतना आगे बढ़ गया कि फरिश्तों से भी बाजी सूरतों में बाजी इंसान आगे बढ़ जाए। तीन तरह की मखलूकात अल्लाह की, फरिश्ते, उनके वहां ख्वाहिशात है ही, अक्ल है, फहम है, ख्वाहिशात नहीं। दूसरे हैं जानवर, वहां ख्वाहिशात ही ख्वाहिशात है, अक्ल फहम नहीं। और एक है इंसान, यहां दोनों चीजें हैं, ख्वाहिशात भी है और अक्ल और फहम भी। अगर इंसान अक्ल और फहम के ताबे कर ले अपनी ख्वाहिशात को और अच्छे अमाल करे तो जानवरों से तो वैसे भी उसका दर्जा ऊंचा है, फरिश्तों से भी उसका दर्जा ऊंचा हो जाता है बाज सूरतों। और जिन्नातों के बारे में मुफस्सिरीन ने लिखा है कि सब का इस बात पर इत्तेफाक है कि इंसान जिन्नातों से बेहतर, दर्जे में इंसान का दर्जा जिन्नातों से भी बड़ा है। तो इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह बयान फरमाया कि हमने बनी आदम को यानी इंसान को बहुत सारी नेमतों से नवाजा और उसका दर्जा और उसका रुतबा बहुत बुलंद किया और अपनी नेमत भी अल्लाह ने बयान फरमाई वहमलनाहुम फिल बर्रि वल बहर, कि हमने तुमको खुश्की में भी सवारियां आता फरमाई। उस जमाने में गधे पर सवारी होती थी, घोड़ों पर, खच्चरों पर, ऊंटों पर, तो उस वक्त ये थी। आज के जमाने में गाड़ियां हैं, बाइकें हैं, मोटर कारें हैं, जो भी हो, और समंदरी सफर, उस जमाने में भी कश्तियां होती थी, आज भी कश्तियां होती है, बड़े बड़े जहाज होते हैं आज के जमाने में। ये सारी चीजें हमने आपको दी है, अल्लाह रब्बुल इज्जत बयान फरमाते हैं बतौर तुम्हारी ताजीम के, इकराम के, तुम्हारा इतना वैल्यू, इतना इकराम हमारे यहाँ है। वरज़क़नाहुम मिनत तय्यिबात, और हमने तुमको पाकीजा रोजी दी है, खाने के वास्ते पाकीजा चीजें। इंसान जो सलीमुल फितरत होता है, जिसकी फितरत अच्छी होती है, पाक साफ होता है, पाकीसाफी को पसंद करता है, वो हर कच्ची पक्की और गंदी चीजों को खाता नहीं, पहले चेक करेगा कि अच्छा है कि नहीं है, खाने के काबिल है कि नहीं है, शरीर के हिसाब से इसको खा सकते हैं कि नहीं खा सकते। ये सारी चीजों का ख्याल कौन रखता है? इंसान। जानवरों में ये मसले होते हैं हलाल के हराम,
शिकार कर सकते कि नहीं, उनका कोई मसला नहीं। जानवर जिसको चाहे फाड़ के खा जाए, बाजे जानवर सिर्फ गंदगी खाते हैं, लेकिन इंसान को इन तमाम चीजों से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बचाया। हर एतबार से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को फजीलत अता फरमाई। अब जब अल्लाह की तरफ से इतने इकराम हो, इतना एजाज हो, तो फिर हमारी तरफ से भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की उतनी ही इबादत होनी चाहिए। इतना कुछ होने के बावजूद भी इतना इकराम, कोई हमें इतना वैल्यू दे, इतनी इज्जत दे, फिर भी हम बहुत उनके सामने तेवर चढ़ाए और ध्यान न दे, तो फिर वो भी क्या करेगा, फिर इकराम करना ताजीम करना धीरे धीरे बंद कर देगा। पहले आपके जाने पर तो आपको कुर्सी देता था, गद्दे पर बिठाता था, लेकिन आपने बहुत तेवर दिखाए, ध्यान नहीं दिया, तभी धीरे धीरे वो भी आपका इकराम बंद कर दिया। अगर अल्लाह की दी हुई नेमतों का हमने सही इस्तेमाल नहीं किया तो अल्लाह ताला भी अपनी नेमतें ले। और नेमतें किसको देते हैं, आदमी को जिसके साथ मोहब्बत होती है उसको नेमतें दी जाती। तो ये अल्लाह ताला ने हमें दी ये सब चीजें, इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह को हमारे साथ मोहब्बत है, तभी तो अल्लाह ने दी। इंसानों को अल्लाह ताला ने इतनी सारी चीजें अता फरमाई, तो अल्लाह की तरफ से सब चीजें हमें मिल रही हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत कह रहे हैं, शिकायत कर रहे हैं कि इतना सब कुछ मैं देता हूं, लेकिन मेरे साथ इबादत में फिर दूसरों को पार्टनर बनाते कि भाई ये औलाद तो जब फुला बाबा ने दी, फुला बाबा की बरकत से हुई, रोजी में बरकत कि फुला तावीज से मिली, ऐसा किया इस वजह से मिली, ऐसी बातें नहीं, इससे अल्लाह रब्बुल इज्जत नाराज हो। बहरहाल आज के सबक का खुलासा, पहली दो आयतों में अल्लाह ताला ने ना मानने वालों का यानी मुशरिकीन का हाल बयान फरमाया कि जब मुसीबत आती है तो हमें याद करते हैं, और जब मुसीबत हम खींच लेते हैं, हटा देते हैं, तो हमें भूल जाते हैं। ईमान वालों का शिवा ये नहीं है, ईमान वाले हर हाल में अल्लाह को याद रखने वाले होते हैं। मुसीबतों तो सब्र के जरिए अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह से मदद मांगते हैं, नमाजें पढ़ते हैं, और अगर नेमतें हो तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, और जो शुक्र अदा करता है अल्लाह ताला नेमतों को बढ़ा देते हैं। और आखिरी आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो एहसास अदा किया है इंसानों को, उसके बारे में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया। अल्लाह ताला हमें जो एहसास अल्लाह की तरफ से मिला है, जो इकराम मिला है, उसकी कदरदानी करने की हमें तौफीक अदा फरमाया। दुरुस्त शरीफ।